कभी सोचा है कि जब एक एरोप्लेन इतना ज्यादा ऊंचा उड़ सकता है तो फिर हम इससे अंतरिक्ष में क्यों नहीं पहुंच जाते? आखिर ऐसी कौन सी रुकावट है जो एरोप्लेन को अंतरिक्ष में नहीं जाने देती? देखिए, दुनिया भर में रोजाना लाखों एरोप्लेन उड़ान भरते हैं जो धरती से केवल 13 किलोमीटर की ऊंचाई तक उड़ सकते हैं, और अगर इससे ज्यादा ऊंचाई पर गए तो एरोप्लेन क्रैश कर जाएगा। असल में एरोप्लेन को उड़ने के लिए दो चीजों की जरूरत होती है। सबसे पहले उनके बड़े बड़े विंग्स, जो कि पक्षी की तरह उन्हें हवा में टांग के रखता है, और दूसरा इनके अंदर जरूरत पड़ती है एक इंजन की, जो हवाई जहाज को थ्रस्ट देता है जिससे कि आगे की ओर बढ़ पाते हैं। और इस इंजन में फ्यूल की जरूरत पड़ती है, और फ्यूल जलता है ऑक्सीजन से, जो कि धरती के एटमॉस्फेयर में कुछ ही ऊंचाई तक होती है। इसके बाद ऑक्सीजन नहीं होती, इसलिए ना तो अब एरोप्लेन का इंजन जल पाएगा और ना ही प्लेन उड़ पाएगा। तो फिर रॉकेट अंतरिक्ष में कैसे जाते हैं, आप कमेंट करके बताओ।